बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाबरकत नाम से आज के दिन का आगाज़ करते हैं। आज दिन है सैटरडे हफ्ता और डेट है 2 मार्च 2024। आज सुबह से बारिश हो रही थी और धूप निकली है। मैं जा रहा हूँ बारात में। आज हमारे हमसाए वसीम उसकी बारात है। दालोवाली में जा रहा हूँ और वहाँ पे जाके मुलाकात होगी मोहल्लेदारों से। मैं सीधा गाँव नहीं जा रहा, मैं वाया पूरा जो है वो जाऊँगा बारात में, क्योंकि वहाँ पे नईम इलेक्ट्रॉनिक्स, वहाँ पे मुझे थोड़ा सा एक काम है, उसको देख के मैंने फिर जो है वो शादी की तरफ निकलना है। साबरवान की कॉल आ गई थी मुझे कि बारात जो है वो दरबार के पास पहुंच चुकी है, यानी रवानगी के लिए तैयार है। तो इसलिए मैं अभी जो है वो इन टाइम निकल आया हूँ। मार्च में मौसम जो है वो काफ़ी खुशगवार होना शुरू हो जाता है। ये देखिए नईम इलेक्ट्रॉनिक्स पूरा हम पहुँच गए हैं। यहाँ से एक AC लिया था, उसकी जो है वो प्रोसेसिंग कंप्लीट करवा लें और फिर इसके बाद हमने निकल जाना है डालोवाली बाहू पैलेस शादी के लिए। ये जी वसीम की बारात में हम पहुंच गए हैं और ये देखें कि शदीद किस्म का कीचड़ है और ये देखें कि पैसे उठाने वाले, पैसे लूटने वाले मौजू में मस्त हैं और इन्हें किसी चीज़ की कोई फिक्र नहीं है कि उनका क्या जो है वो हशर होगा, उनके कपड़ों का। उनके की दौड़ में खूब दौड़ हो रही है। ये दालोवाली हम पहुँचे हैं, ये बाहू पैलेस के नाम से ये पैलेस, लेकिन कोई इसकी पार्किंग नहीं है। इसका इट हैज़ नो स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड वाइज अगर बात करें तो इसका कोई स्टैंडर्ड वगैरह नहीं है। तो हम पहुँचे हैं मेरे जो यहाँ पे वन हैज़ टू बी वेरी मच मेटिकुलस एंड केयरफुल अबाउट एवरीथिंग। तो बच बचा के आगे जाना है कि अपने कपड़ों की बचत हो जाए। हवा के चलने की वजह से या वो पैसे उड़ के दूर जा रहे हैं। साबरवान भी ये देखें जी, ये साबरवान ने पैसे पकड़े हुए हैं और हम अपना विलाज जो है वो बना रहे हैं। अपने कपड़े भी बचाने हैं और ये साबरवान वो पैसे लेके आए हैं वसीम की शादी में। ओ ठेकेदार जो है ना वो ऊपर चढ़ा हुआ है। क्या हाल है आपका? डबल मजे कर रहे हैं आप। ये देखें ठेकेदार स्पेशल शादी पे आया हुआ है यहाँ की वहीं से। और दैट इज़ फुल ऑफ मनी एंड ये सर्विंग द पीपल इन द बेस्ट पॉसिबल वे। और देखते हैं कि ठेकेदार छाया हुआ है बड़ी। वाह जी वाह, वाह जी वाह। लोगों की ईदें हो रही हैं, लोगों से जितने पैसे उठाए जा रहे हैं वो उठाने की कोशिश कर रहे हैं और ठेकेदार के पैसे खूब उड़ रहे हैं। ये जी बारात एंटर हो चुकी है मेरे जाल में और ये सारे दोस्त वगैरह जो है वो आगे हैं। ये हमारे दोस्त हैं, मैं भी तब तक रहना यार। ये आए हैं अभी कोई से, इसके बाद मुलाकात हुई है साथ क्या क्या खाना खाई। कैसा फील करते हो ब्याह जाके? फीलिंग काला जोड़ा पाने की को हाथ बचाइए वैसे ही बंदी ने पाड़े। अच्छा, ऐसी जगह पर वाइट शर्ट वेयर की थी। कितने दिन रह गए थोड़े जान दे अफसर साहब दसो? 10 दिन। कितने सुबह जल्दी आ गए तुम? घर आए हो? अच्छा, रह गया वो जाके नहीं फिर तो शहर जाना थोड़ी गल ही बड़ी माशाअल्लाह। चाह रहे हैं कि ज्वाइन करो पहला। ओए होए होए आज आंदा ना भानवाद कमाल हो गया है तो वो पाया जाबर क्या जाबर तो दो बंदे गया कि ज्यादा? मैं जाबर
ਮੁਖਤਾਰ ਸਾਹਿਬ ਉਹਦੇ ਸਾਡੇ ਦੋਸਤ ਨੇ ਕੋਈ ਇੱਥੋਂ ਆਏ ਨੇ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਆਏ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਨਾ ਆਏ ਨਹੀਂ ਮੁਖਤਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਮੁਖਤਾਰ ਸਾਹਿਬ ਐਡੇ ਅੱਛੇ ਇਨਸਾਨ ਨੇ सर मेरी बहुत ज़्यादा ख्वाहिश थी कि सर यार मगर अनफॉर्चुनेटली लास्ट मोमेंट पे बिल्कुल प्रॉपर कोऑर्डिनेट नहीं कर सके ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਵਲੌਗ ਬਣਾ ਲਈਏ ਜਰਾ ਥੋੜਾ ਆ ਵੇਖੋ ਜੀ ਅਸਗਰ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਆ ਮੁਸਤਫਾ ਜਬਾਨ ਤੋਂ ਇਹ ਮੁੰਡਾ ਦੁਬਈ ਤੋਂ ਅਸਗਰ ਆ ਗਿਆ ਅਫਜ਼ਲ ਆਇਆ ਸਾਊਦੀਆ ਤੋਂ ਸਰਵਰ ਕਤਰ ਤੋਂ ਇਹ ਜੀ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਲੱਗੀ ਹੈ ਅਸਗਰ ਤੋਂ ਇਹ ਦੋਵਾਂ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਗੈਲੈਕਸੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ ਆਈ ਹੈ ਠੇਕੇਦਾਰਾ ਇਹ ਅਸਗਰ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਨੇ ਜੀ ਦੁਬਈ ਤੋਂ ਇਹ ਅਫਜ਼ਲ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਨੇ ਦੁਬਈ ਤੋਂ ਇਹ ਮੁਸਤਫਾ ਸਾਹਿਬ ਜਾਪਾਨ ਤੋਂ ਅਫਜ਼ਲ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਨੇ ਜੀ ਹੱਥ ਮਿਲਾਇਆ ਕਰੋ ਕਤਰ ਸਰਵਰ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਨੇ ਕਤਰ ਤੋਂ ਇਹ ਸ਼ਫਾਕ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਛਲੇ ਵਿਆਹਾਂ 'ਚ ਜੁਆਇਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿਸੇ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਏ ਨਾਲ ਦੀ ਕੋਈ ਟਿਕਟੌਕ ਬਣੀ ਇਹ ਸਾਊਦੀਆ ਤੋਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਨਾਲ ਫੌਰਨ ਸ਼ਾਦੀ ਆਉਣ ਨੂੰ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤੀ ਇਹ ਕੌਣ ਹੈ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਇਹ ਆਪ ਹੀ ਦੱਸੇਗਾ ਇਹ ਜੁਏ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ ਸਾਨੂੰ ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ ਇਸਬਾਹ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਕਤਰ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ ਠੇਕੇਦਾਰ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਆ ਬ్రో ਇਹ ਠੇਕੇਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬੜਾ ਰੰਗ ਬਰੰਗਾ ਕੋ ਫੌਜੀ ਬੈਂਡ ਵਾਲਾ ਕੱਪੜਾ ਸੂਟ ਪਾਇਆ ਇਹਨਾਂ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ ਦੁਬਈ ਤੋਂ ਸਪੈਸ਼ਲ ਆਏ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਅਰੇ ਵਸੀਮ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਵਾਸਤੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਮੈਂ ਲੋਕ ਆਇਆ ਦੁਬਈੋਂ ਆਏ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਲੱਗ ਰਹੇ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ ਆਬਾਦ ਰੱਖੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਜ਼ੀਦ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਵਹਾਏ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬਸ਼ਰ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਹੱਥ ਲਾ ਨਾ ਆਪਾਂ ਇਹ ਕਰਕੇ ਇਸ ਲਈ ਆਏ ਨੇ ਦੁਬਈ ਚ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਦੀ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਹਮਾਂ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਗੱਡੀ ਨੂੰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਆਏ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸ਼ਾਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤਸਵੀਰ ਭਾਈ ਜਾ ਰਹੇ ਜ਼ਮੀਨ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਮਾਨ ਚਾਲੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੁਖਤਾਰ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਘਰੇ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਬਦਲੋ ਇੱਕ ਤਾਂ ਲੈ ਜਾਓ ਠੀਕ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਹੈ ਅੱਛਾ ਬੰਦਾ ਯਾਰ ਇਹ ਜੀ ਇਹ ਜਾਂਦਾ ਨਿਕਾਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੁੱਟ ਕੇ ਗਿਆ ਸੀ ਤਾਂ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਚੁੱਕ ਲਏ ਨੇ ਸਾਰੇ ਉਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀ ਦਿੰਦਾ ਤੇ ਕਿੰਨੀ ਨਹੀਂ ਲੈ ਵੀ ਬਹੁਤ ਤੂੰ ਵੀ ਇਹ ਵੀ ਇਹ ਲੈ नहीं आखी किधर अल्लाह दे बहुत खुश हैं जी ये देखें जी अब मुबारकबाद देने के लिए उठने लगे हैं साबरवान ने पहल कर दी है सबसे पहले मौजूद के साथ ले लिया है और ये जो लंबे बाल वाला लड़का है ये भी उठने का नाम नहीं ले रहा उठे जी उठे लाइन में लगे क्योंकि ये बड़ी सादत वाली जी है वो चीज़ है जल्दी करें जल्दी हरी आप सरवर और शफाक आप लोग भी उठें जल्दी करें ओ देखें जी ये मेरे यार नहीं ये मेरे दुश्मन है ये अच्छा बंदा है ये वीडियो बनाता रहता है मेरी कभी कभार अगर मैं दूर से दिखाऊं तो ये सारे के सारे लोग जो है वो मेरे गांव के हैं मेजॉरिटी और ये सारे के सारे आज शादी में पार्टिसिपेशन के लिए आए हैं और
मुंडे मुंडे के साथ शादी हो रही है, बुजुर्ग भी बैठे हुए हैं, बच्चे भी आए हुए हैं। और ये शवाक साहब का बेटा है जी। आज मेरी पहली दफ़ा इसके साथ मुलाकात हुई है। ये कज़न मैरिज। मील भाई आ गए जी मुलाकात करके। और ये हावर मिल के आ गया भाई, हावर का नंबर। ये भाई साहब भी आए हैं शादी के ऊपर, और ये मुलाकात के लिए जो इंतज़ार लाइन में खड़े हैं। देखते हैं किसका नंबर पहले आता है और किसका बाद में। और ये बाहर मिलने के लिए चला गया। और ये मुझे ज़रा साइड मैंने मिल लिया है बड़ी काली फिल्म में। देखो है मुंडे का मैं ना नहीं आता और मैं कह नहीं सकता। हाँ बनानी आ रहे हैं तेरे यार ने फोटो आ रहे हैं। तेरा यार कितने क्या तू जाएगा? आया जी चाचा काला, चाचा सागर आया जी। नंबर आया जी। सरवर साहब आए नहीं मिलने वास्ते। सरवर साहब जरा सामने देखो यार। सरवर को आगे का चांस लगा जी। साबरवान वेरी गुड साबरवान साहब। चलो जी आए जी शवाक साहब राती आए जी शादी से। वो मुंडा है एडा शर्मिंदा ना कितना आया जी मेरे वास्ते। ओके जी ये साढ़े शाद भाई ने स्पेशल आज मिलने भी आए हैं। बड़ी देर कर रहे हैं। वो अफसर मेरे लेफ्ट पे खड़ा है। अफसर भी वीडियो बनाएंगे। हाँ अपना तो दो आते हैं जी। चाचू जी आस आए थे जी वास्ते। वेरी गुड माशाल्लाह जी माशाल्लाह। जबरदस्त बच्चे साथ ही आए मुंडे का। मुस्तफा आया जी मेरे वास्ते। जी मुस्तफा के बाद दोबारा मुस्तफा। एक मुस्तफा गया तो दूसरा मुस्तफा आ गया माशाल्लाह। मुस्तफा भाई ने आ गए जी चाचू नवाज फौजी साहब। वेरी गुड जी वेरी गुड। गुड हो गया माशाल्लाह। वालेकुम सलाम। बनानी क्यों नहीं बनानी? ये बहुत अच्छे बहुत नाइस मिलनसाज मुख्तार भाई। एक्सीलेंट जबरदस्त। बड़ी खुशी हुई है मिल गया जबरदस्त। वन एंड ओनली I'm Afzal Awan from Dubai. Man of letters, lyric quality. Excellent. जाबर भाई आए थे। जाबर भाई जबरदस्त। जाबर भाई सामने देखिएगा। एक्सीलेंट। हाँ असलम साहब आ गए जी मेरे पास अपने कदम। जबरदस्त हो गया जी जबरदस्त। शम्मस भाई आए जी अपने शेर में मिले वास्ते। अल्लाह ने बेटे एक दिन पहले ज्वाइन किया जी ना दुबई तो स्पेशल शादी भी आए। जबरदस्त। मैं बस आ गया जी मिलने वास्ते। ये बंदा चंगा है मेरी वीडियो कदे बना देता है। मैं देखो यार जबरदस्त। बस साहब की ट्रेड बस था जरा साढ़े यूथ आ गए हैं वायरल होने वास्ते व्लॉग बना रहे। हाँ नहीं जीरो नहीं होंदा। जीरो वाला काम साबरवान छाया हुआ है भी करके रख देगा साथ। जबरदस्त। खाना शुरू हो गया है। तो पहली चीज़ जी तुम लभी है ना वो अज दही भल्ले मिले ने। मुस्तफा ने फ्रूटी ताज पा के देना सब को। क्या कोई हाथ ना लाओ बस असी भाई थोड़ा ही लिया ज़्यादा नहीं लिया। मैं जो दुआ ने अंदर लिया भाई भाई ने भी जो अफसर है साबरवान ठेकेदार साहब है भी शेयर कर दे दो एक ठीक है। अफसर साहब तो भी अच्छी लगी यार कोई गल है नहीं।
ਸਵਾਗ ਨਾਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜ਼ਿਆਦਤੀਆਂ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਤੁਸੀਂ ਹੈ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਲੈਣੇ ਜੇ ਹੁਣ ਯਾਰ ਹੁਣ क्या नाम है आपका आप इतनी आहिस्ता क्यों बोलते हो आप कितने हम मुस्तफा ने भी कब्जा कर लिया दोबारा रोस्ट आए ना और पता नहीं की करते रहे खाओ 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 यल्ला यल्ला ਸਵਾਦ ਨੂੰ ਹੀ ਟਾਈਮ ਸਿਰ ਦੇ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਕਿ ਬਾਅਦ ਚ ਇਹ ਨਾ ਕਿ ਵੀ ਉੱਪਰ ਲਿਖਾ ਹੋਵੇ ਸਾਰਾ ਵੇਖ ਲਓ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਸਾਹਮਣੇ ਵੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਰਵੇ ਟਾਈਮ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਅਸਗਰ ਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲ ਗਿਆ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਹੱਥ ਲਾ ਲਿਆ ਸਾਡਾ ਹਿੱਸਾ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗ ਗਿਆ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਹਿੱਸਾ ਪਾ ਰਿਹਾ जी ए मेरा फेवरेट मैंने मिल गया मैं तो खावांगा तुसी जो मर्जी खाओ तो मैं खावांगा ये जी हम चाय पीने के लिए डालवाली रुके हैं और साबरवान और उसकी कंपनी जो है वो आगे गुजर गई थी और राइट साइड पे ये जालफवाली है मेरे ननियाल भी है और इधर से हम आए थे बहू पैलेस की तरफ से और ये मैं खड़ा हूँ और जहाँ साहब को मैंने कॉल की है तो कहते हैं 2 मिनट तक मैं इधर पहुंच जाता हूं 2 मिनट तक वो हमें ज्वाइन कर लेंगे और इसके बाद जो है वो हम जाएंगे चाय पीने के लिए बारिश जो है वो मौसम काफ़ी खूबसूरत है वेदर इज़ वेरी ब्यूटीफुल एंड ऑसम एट दिस मोमेंट बहुत प्यारा मौसम है और हल्की हल्की बारिश हो रही है और हम वो आ रहे हैं वापस ये देखें ये ड्राइविंग कर रहे हैं और 10 चाय इंशाल्लाह इनको पिलाई जाएगी इधर जो है वो अफजलमान ने भी ज्वाइन कर लिया है शीशा नीचे करो ज़रा ये भी आगे वी वांट टू स्पेंड क्वालिटी टाइम ओवर हियर एंड दिस इज़ द मेजर रीज़न दैट वी आर स्पेंडिंग ओवर हियर ज़बरदस्त खूबसूरत मौसम वी कैन नॉट बाई दिस थिंग विद मनी एवरीथिंग इज़ प्रेशियस एंड रिक्वेस्ट कर यार जाती है पैसे तो खराब होना चाहिए ये जी जहाँ साहब उन्होंने हमें ज्वाइन कर लिया हम उनके पीछे वापस हम जो है ना वापसी की तरफ हम जो है वो जाने लगे हैं थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की ड्रिजलिंग बूंदाबांदी मैंने इनको बिला वजह नहीं जाने दिया मैं आपको सीधी सच्ची दिल की बात बताऊँ कि दे आर माई क्वालिटी फ्रेंड्स एंड आई वॉन्ट टू स्पेंड क्वालिटी टाइम विद देम so much busy in my daily routine that you can't even imagine and they have spent a lot of money they are visiting traveling from far off places from the Gulf countries somewhere from the Japan and so many far away and I deliberately did this thing that they spent their quality time with us we have tried to create such an atmosphere that they spent their maximum time with us otherwise we will be busy in our daily routine and I am so much tired from that routine I cannot buy anything with money I think so after 5 to 10 years we are back on the same page we are going to enjoy something ये देखें जी ये देसी ढाबा उन्होंने बनाया हुआ है सब दोस्तों ने ज्वाइन कर लिया मुख्तार साहब आ गए हैं सागर भाई आ गए हैं जाबर आ गया है अफजल अमान वन एंड द ओनली स्टाइलिश मैन विद न्यू ग्लासेस एंड हैविंग black pant coat what do you think about this cafe Hello sir, can I ask one question? yeah so many questions What's the difference? I like you, I love you. Actually it's the purity of your heart that it's a connection between the hearts when your heart is connected with another's heart it means there is connection that is strong bond this is the beauty of life and this is what we want to get what do you think about this cafe this is the Peck Cafe so simple and so beautiful place ये देखिए जी ये पैक काफे हम पहुँच गए और यहाँ पे ये पैक स्टोर यहाँ पे ये
So many times. ये देखिए, ये कितना अंटी किस्म का उन्होंने ये टच दिया हुआ है, पुराने दौर का जो है ये ब्लैक कैफे नजर आ रहा है। सीधी सी बात है, वी कैन नॉट बाय टाइम विद मनी। हम ये देखें, ये काफ़ी सालों के बाद हम सब इकट्ठे हुए हैं और मैंने डेलिबरेटली इनको नहीं जाने दिया। No problem. I am without hesitation. I am working here. मैं भी क्या, मैंने कोई मसला नहीं। हीरो बस इन्नी कही जाए वो खाए घट ना सर टाइम ਦੀ ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਕਰਨ ਜਿਹੜਾ ਹੋਟਲ ਹੈ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰਨ ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਹਰਸ਼ਿਆ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸੋਚੋ ਹੀ ਨਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕਿਨਾਰਾ ਲੈ ਚੱਲ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਜੋ ਚੀਜ਼ ਖਾਣੀ ਕਿਸ ਟਾਈਮ ਖਾਣੀ ਹੈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਾਚਾ ਸ਼ਕੇ ਕੋ ਮਜ਼ੀਦ ਇਨਸਾਨ ਸਾਰੀ ਦੋ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਮੰਗਣਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਪਿੰਡ ਦਾ ਹੀ ਦੇ ਲਓ ਮੈਂ ਨਾ ਯਾਰ ਪਿੰਡ ਜੱਟਾ ਸੀ ਐਵੇਂ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜੋ ਪਿੰਡ ਦਾ ਡੇਰੇ ਦਾ ਰੱਖਣਾ ਸੀ ਦੁਕਾਨ ਦਾ ਰੱਖਣਾ ਡੇਰੇ ਦਾ ਡੇਰੇ ਦਾ ਪਲਾਨ ਕਰ ਡੇਰੇ ਦਾ ਇਹੀ ਕੱਲ ਦਾ ਵਿਦ ਕੱਲ ਉਹ ਚੱਕੀ ਵਾਲੇ ਇਹ ਜੀ हम रास्ते में चले हैं और यहाँ पे बारिश शुरू हो गई है और ये ज़्यादाबारी ज़्यादाबारी और ये चाय के कप के साथ अल्लाह ताला तरफ से सबसे ज़्यादाबारी जो आपको देखिए ये देखें ज़्यादाबारी शुरू हो गई। अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। ये चाय भी आ गई है और सब दोस्तों को चाय मिल गई है, सर्व हो गया है। गाज साहब का बहुत शुक्रिया। ये लापरवाह आस-पास चाय पीते हुए so wonderful माशाल्लाह। अफसल आप कैसा फील कर रहे हैं हैविंग टी इन योर हैंड, हाथ में चाय और ज़बरदस्त ज़्यादाबारी, कैसा फील कर रहे हैं आप? ये साबरवान चाय पी रहे हैं। साबरवान आप कैसा फील कर रहे हैं चाय? बहुत अच्छा यार, बहुत अच्छा। और कुछ चीज़ चाहिए तो आप बता दें। बहुत मज़ा आया। ज़बरदस्त। अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला खैर की रहमत की बारिश